गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम फिर से आ गए हैं आपके पास आपके लिए कुछ एक गुड टिप्स यू कैन से और एक अच्छा ट्रीटमेंट जो कि आप होम रेमेडी के जैसे घर पे शुरू कर सकते हैं। अभी का सीजन क्या है? अभी के सीजन में आप देखेंगे हर घर में एक बच्चा बीमार है। उसको किसी या तो कफ है या फिर फीवर है या फिर नेजल डिस्चार्ज है। पेरेंट्स परेशान हैं, अब इसको क्या करें। लेकिन देखो सबसे इम्पोर्टेंट क्या हो रहा है, अभी का सीजन हो रहा है चेंज, और सीजन चेंज होने में आपको ये समझ नहीं आ रहा कि इसको ठंडा खाने को दे या गर्म खाने को दे, फैन चलाएं, एसी चलाएं, ये सारी चीज़ें बहुत परेशान हो रहे हैं। अगर नहीं चलाते हैं तो मॉस्किटोज हैं। तो अभी सबसे पहले हमें क्या करना है कि अगर थोड़ा सा भी नेजल डिस्चार्ज बच्चे का शुरू हो गया है या फिर थोड़ा सा भी कफ शुरू हो गया है, सबसे पहले तो उस बच्चे का या जो भी बड़ा भी है तो उसका फ्लूइड इनटेक बढ़ाएं। सबसे ज़्यादा उसको फ्लूइड में अब जरूर नहीं कि पानी दो, पानी भी दे सकते हैं उसको, नॉर्मल टेम्परेचर पर जूस भी दे सकते हैं उसको, सूप दे सकते हैं, कोई भी है, लेकिन फ्लूइड बढ़ा देना है सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी की वजह से कंजेशन नहीं बनेगा चेस्ट में। नहीं तो बहुत कंजेशन हो जाता है, फिर नेबुलाइजर कराना पड़ता है बच्चे का। तो फ्लूइड का अमाउंट बढ़ाना है। दूसरा जो टिप्स है उसमें ये करना है कि सौंठ, मरीच, पीपली, सौंठ होती है एक अदरक से जैसे सूखा सा होता है, सबको पता होगा सौंठ होता है, सौंठ को लो। मरीच होती है एक, आप किसी भी शॉप पे जाएंगे ना जहाँ से सामान मिलता है तो उसको मरीच करके बोलेंगे, मिर्च की जैसे होता है ना राउंड छोल में, तो उसको लेंगे, और पीपली है ना। तो इन तीनों चीज़ों को सेम अमाउंट में लीजिए और उसके अंदर जब उसको पाउडर बना लेते हैं तो थोड़ा सा शहद डाल के बच्चे को चटाना शुरू कर दें। वो जो भी कफ है या फिर नेजल डिस्चार्ज है वहीं के वहीं रुक जाएगा और बच्चे को इन्फेक्शन नहीं होगा। क्योंकि फीवर होता ही है तब जब आपका बार बार इन्फेक्शन होगा, है ना। कि अगर आपको बार बार फीवर, ये नेजल डिस्चार्ज हो रहा है, कंजेशन हो रहा है, कफिंग हो रहा है, तो धीरे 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 इन्फेक्शन में चेंज हो जाएगा, फिर बच्चे को फीवर हो जाएगा। तो हमें ज़रूरी है कि वहीं के वहीं रोक दें। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट जो आप घर पे कर सकते हैं वही कर सकते हैं कि जो मिश्री होती है, मिश्री का एक पार्ट लें, तालिश पत्र होता है उसका एक पार्ट लें, एला का एक पार्ट लें और पिपली का एक पार्ट लें। इन सब का एक एक पार्ट लेके उसको मिश्री डाल रखें तो उसको मीठा भी हो जाता है, तो बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो उसका एक पाउडर बना लें और उस पाउडर को आप एक बंद जो एयर टाइट बॉक्स होता है उसके अंदर रख दें, और उसको आप नॉर्मली भी दे सकते हैं गर्म पानी के साथ, या फिर अगर बच्चा फिर भी नखरे कर रहा है तो आप कर सकते हैं उसको शहद में थोड़ा सा मिक्स करके उसको बच्चे को दे सकते हैं। तो ये बहुत हेल्प करता है और बच्चे उसको टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये आप शुरू कीजिए, जैसे ही बच्चे को थोड़ा सा भी कफ शुरू करता है फ्लूइड बढ़ाइए, और जो मैंने अभी आपको दो घरेलू उपाय बताए उसको स्टार्ट कीजिए। लेकिन अगर फिर भी ज़्यादा इन्फेक्शन हो रखा है तो आप हमारे पास भी ला सकते हैं, क्योंकि आयुर्वेदा इज़ द बेस्ट थिंग जो कि बच्चों को बहुत इजीली क्योर कर देता है। और बहुत ज़्यादा हमें एंटीबायोटिक बच्चों को नहीं देनी चाहिए। हमारा जो सेंटर वसंत कुंज में है, आप किसी भी टाइम पे यहाँ पे आ सकते हैं और अपना हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि आयुर्वेदा में हमेशा बोला है स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, कि अगर आप हेल्दी हैं तो भी अपने हेल्थ का ध्यान रखें, आतुर स्वीकार प्रश्न, अगर बीमार हो गए हैं तो भी हेल्थ आपका आयुर्वेदा से ही ठीक कीजिए। धन्यवाद, थैंक यू।